गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह सुबह हमारी आटा गूंदने से शुरू हो गया। यहाँ पे देखिए मंदिर हमने कितने अच्छे से सजाया है नवरात्रि के लिए। माँ देखिए, माँ तो कितने अच्छी सुंदर लगी। बाप बेटे मुझे डराने लग गए थे, मुझे डराना आसान नहीं है इतना बेटा। होए होए, हम यहाँ पे देखिए फूल तोड़ रहे हैं। हमारे किचन गार्डनिंग से हमें फूल। हीरोइन को देख लो, बाप रे बाप, हीरोइन स्कूल से भाग रहे हो क्या? हीरोइन दुकान से कपड़े देख रही है, लेकिन क्या करेगी, उसके साइज का मिल नहीं रही है। हीरोइन बस हंस रही है, मेरे साइज का नहीं मिल रही। क्या करे हीरोइन, तेरे लिए तो कपड़ा कहीं पे नहीं मिले। लो सुन। यहाँ पे देखिए हम इस्त्री कर रहे हैं। हम आज बने हैं हमारी इस्त्री वाले। ध्यान से देखिए चंपूलाल के आईब्रो, वो ध्यान से अपनी हीरो बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन नहीं होगा। यहाँ पे पूरी तरह हीरो बन के बैठे हैं, गाँव जा रहे हैं, बाय बाय दिल। हमारी हीरोइन गाँव जा रही है। हम थोड़ा किसिया कर रहे हैं, हीरोइन की थोड़ा हंसा रहे। हाय हीरोइन कितना दिन के लिए, एक दिन के लिए जा रही है। हीरोइन जा रही है गाँव। बाय बाय हीरोइन, बस यहीं तक था ब्लॉग। हीरोइन तो जल्दी आ जाना। बाबा क्या याद आएगी तेरी।